हेलो बच्चों, वेलकम टू लिटिल नोवा किड्स। यहाँ मस्ती भी है और लर्निंग भी। बच्चों, ये है पैरेट। हिंदी में इसे तोता कहते हैं। ये हरे रंग का सुंदर पक्षी होता है जो बोल भी सकता है। और तुम्हें पता है, इसे लाल मिर्च बहुत पसंद है। बच्चों, ये है पेंगुइन। हिंदी में इसे पेंगुइन कहते हैं। ये पक्षी थोड़ा अलग है क्योंकि ये उड़ नहीं सकती, लेकिन अपने पंखों का इस्तेमाल उड़ने की जगह तैरने के लिए करती है। कितनी अनोखी है ना? बच्चों, ये है फ्लेमिंगो। हिंदी में इसे राजहंस कहते हैं। इसके पैर लंबे और गुलाबी होते हैं और ये पानी से भोजन छानकर खाता है। और राजहंस अक्सर बड़े झुंड में रहते हैं। बच्चों, ये है स्वान। हिंदी में इसे हंस कहते हैं। इसका सफेद लंबा गला और चिकना शरीर इसे बेहद सुंदर बनाता है। और हंस की जोड़ी हमेशा साथ साथ रहती है, जैसे अच्छे दोस्त या पति पत्नी। बच्चों, ये है ईगल। हिंदी में इसे बाज कहते हैं। ये बहुत ऊंचा उड़ता है और दूर से शिकार को देख लेता है। और इसकी तेज नजर इसे सबसे ताकतवर पक्षियों में से एक बनाती है। बच्चों, ये है क्रेन। हिंदी में इसे सारस कहते हैं। ये बड़े सफेद रंग के पक्षी होते हैं जो दलदली जगहों के पास रहना पसंद करते हैं। और तुम्हें पता है, सारस की जोड़ी जीवन भर साथ रहती है। बच्चों, ये है रॉबिन। हिंदी में इसे लाल छाती वाली चिड़िया कहते हैं। इसकी छाती चमकीली लाल होती है और ये बहुत प्यारा गाना गाती है। और रॉबिन वसंत का पैगाम लेकर आती है। बच्चों, ये है मैकॉ। हिंदी में इसे मको तोता कहते हैं। इसके पंख बहुत रंग बिरंगे और चमकीले होते हैं। ये बहुत समझदार, बोलने वाला और मजेदार पक्षी होता है। और मको तोता अच्छी याददाश्त के लिए भी जाना जाता है। बच्चों, ये है स्टॉर्क। हिंदी में इसे बगुला कहते हैं। ये झीलों या तालाबों में मछलियाँ ढूंढता है और ये बहुत धीरे धीरे चलता है। और बगुले बहुत धैर्य वाले होते हैं जो घंटों शिकार का इंतजार कर सकते हैं। बच्चों, ये है टर्की। हिंदी में इसे टर्की पक्षी कहते हैं। इसका चेहरा लाल और शरीर गोल मटोल होता है। और तुम जानते हो, ये बड़े झुंड में घूमना पसंद करता है। बच्चों, ये है पिजन। हिंदी में इसे कबूतर कहते हैं। ये शहरों में हर जगह दिखाई देता है। और तुम्हें पता है, कबूतर अपने घर का रास्ता कभी नहीं भूलता। बच्चों, ये है कूकू। हिंदी में इसे कोयल कहते हैं। इसकी आवाज बहुत मीठी होती है और ये वसंत ऋतु में मधुर गाना गाती है। इसलिए कोयल को प्यार का संदेशक भी कहा जाता है। बच्चों, ये है डव। हिंदी में इसे फाख्ता कहते हैं। ये शांति का प्रतीक मानी जाती है और बहुत कोमल, नरम और प्यारी होती है। फाख्ता को लोग प्यार और दोस्ती का संदेश भी समझते हैं। बच्चों, ये है स्पैरो। हिंदी में इसे गौरैया कहते हैं। ये बहुत छोटी और प्यारी चिड़िया होती है जो छतों या दीवारों में अपना घोंसला बनाती है। और गौरैया अपने बच्चों को बहुत प्यार से पालती है। बच्चों, ये है पीकॉक। हिंदी में इसे मोर कहते हैं। ये भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। और तुम्हें पता है, जब बारिश होती है तब मोर अपने खूबसूरत पंख फैलाकर नाचता है। बच्चों, ये है डक। हिंदी में इसे बतख कहते हैं। ये पानी में तैरना बहुत पसंद करती है और क्वैक क्वैक की आवाज निकालती है। और तुम जानते हो, बतख के बच्चे जन्म लेते ही तैरना शुरू कर देते हैं। बच्चों, ये है आउल। हिंदी में इसे उल्लू कहते हैं। ये रात में सब कुछ साफ देख सकता है। उल्लू की हू हू आवाज जंगल को मजेदार और रहस्यमयी बनाती है। और तुम जानते हो, ये अपने सिर को घुमाकर चारों तरफ देख सकता है। बच्चों, ये है काइट।
हिंदी में इसे चील कहते हैं। ये आसमान में गोल गोल घूमती रहती है और मांस खाकर अपनी ताकत बनाए रखती है और चील को ताकत और धैर्य की मिसाल माना जाता है। बच्चों, ये है रूस्टर। हिंदी में इसे मुर्गा कहते हैं। ये सुबह कुकरू कू कहकर सबको उठाता है और अपने झुंड का राजा होता है और मुर्गा अपनी खूबसूरत पूंछ के लिए भी जाना जाता है। बच्चों, ये है वल्चर। हिंदी में इसे गिद्ध कहते हैं। ये बहुत ऊंचा उड़ता है और ये मरे हुए जानवरों को खाता है और प्रकृति को साफ रखता है, यानी ये नेचर का क्लीनर है। बच्चों, आज हमने देखे रंग बिरंगे और मजेदार पक्षी। अगर ऐसी ही मस्ती भरी वीडियोस आपको फिर देखनी है तो जल्दी से लाइक करो और सब्सक्राइब करो और शेयर करो। हम अगली बार मिलेंगे एक और नई मजेदार वीडियो के साथ।